क्या आप जानते हैं कि जेफ बेजोस की यॉट की कीमत कितनी है? इतने पैसों में आप हजारों लग्जरी घर खरीद सकते हैं। अमेजन के संस्थापक जेफ बेजोस के पास दुनिया की सबसे शानदार और लग्जरी यॉट्स में से एक है। इस यॉट का नाम कोरू है और इसकी लंबाई लगभग 127 मीटर है। इसमें लग्जरी स्वीट्स, स्विमिंग पूल, हेलीकॉप्टर सपोर्ट और कई प्रीमियम सुविधाएं मौजूद हैं। रिपोर्ट्स के अनुसार इस यॉट की कीमत लगभग $500 मिलियन बताई जाती है। जरा सोचिए, एक ऐसी यॉट जिसकी कीमत आधा बिलियन डॉलर हो। क्या आप इस पर एक हफ्ता बिताना पसंद करेंगे? कमेंट करके जरूर बताइए।